जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस HCM की टाइपिंग टेस्ट के बारे में। काफ़ी ज़्यादा आपके कमेंट आ रहे थे कि सर दिल्ली पुलिस HCM की टाइपिंग टेस्ट के बारे में भी थोड़ा सा नॉलेज दीजिए। तो दोस्तों ये एक आपके लिए डिटेल वीडियो रहने वाला है जिसके अंदर हम टाइपिंग टेस्ट की फुल प्रोसेस के बारे में जानने वाले हैं। जैसे ही आप ये वीडियो देख लेते हो उसके बाद दोस्तों आपका कोई भी डाउट नहीं बचेगा टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले जो आपकी मिनिमम क्वालिफाइंग स्पीड होती है वो होती है 30 WPM इन इंग्लिश, ठीक है, और 25 WPM इन हिंदी। दोस्तों वहाँ पर आपको एक हार्ड कॉपी दी जाती है प्रिंटेड फॉर्म के अंदर। उसके अंदर इंग्लिश के अंदर आपको 400 वर्ड्स दिए जाते हैं, 2000 स्ट्रोक्स, यानी कि 5 स्ट्रोक्स का आपका एक वर्ड काउंट होता है। तो 2000 को आप 5 से डिवाइड करोगे तो 400 वर्ड आपको मिलेंगे इंग्लिश के अंदर, ठीक है। ऐसे ही 1750 स्ट्रोक्स मिलेंगे हिंदी के अंदर, और यहाँ पर जो आपके वर्ड्स बनते हैं वो 350 वर्ड्स बनते हैं। कुछ बच्चों की स्पीड ज़्यादा होती है 50 WPM की, तो उनको वहाँ पर क्या करना होगा, जैसे ही आप 400 वर्ड्स टाइप कर देते हो आपको स्टार्टिंग से फिर से टाइप करना स्टार्ट कर देना है, ठीक है। इस प्रोसेस के अंदर आपका दिल्ली पुलिस HCM का टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाया जाता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर जो आपकी टाइपिंग टेस्ट रहेगी वो मैक्सिमम 25 मार्क्स की रहेगी। ये सारी बातें मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी, अब भी बता देता हूँ। इंग्लिश के अंदर बिलो 30 WPM अगर आपकी स्पीड आती है तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। हिंदी के अंदर अगर आपकी 25 WPM से कम स्पीड आती है तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। 30 WPM पर आपको 10 मार्क्स दिए जाएंगे। 25 WPM हिंदी के अंदर आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। 31 से 35 तक अगर आपकी स्पीड आती है तो आपको 12 मार्क्स मिलेंगे। हिंदी के अंदर 26 से 30 आती है तो आपको 12 मार्क्स मिलेंगे। 36 से 40 वालों को यहाँ पर 15 मार्क्स मिलेंगे इंग्लिश के अंदर। 31 से 35 वालों को 15 मार्क्स मिलेंगे। 41 से 45 वालों को इंग्लिश के अंदर 18 मार्क्स मिलेंगे। 36 से 40 WPM जिसकी हिंदी के अंदर टाइपिंग स्पीड आती है उसको 18 मार्क्स मिलने वाले हैं। 46 से 50 अगर आपकी टाइपिंग स्पीड आती है तो 21 मार्क्स मिलने वाले हैं, और आपकी हिंदी के अंदर 41 से 45 आती है तो आपको 21 मार्क्स मिलते हैं। 50 से ऊपर अगर आपकी स्पीड आती है तो आपको पूरे 25 मार्क्स मिलते हैं। ऐसे ही 45 WPM हिंदी के अंदर अगर आपकी 45 WPM से ऊपर स्पीड आती है तो आपको 25 मार्क्स मिलते हैं। काफ़ी मेन इंपॉर्टेंट यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट का आपका रोल रहने वाला है फाइनल मेरिट लिस्ट के अंदर, ठीक है। उससे पहले दोस्तों आपको रिटन एग्जाम पर पूरा फोकस करना है। जैसे आप रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर जाओगे फिर आपको PSC और PMT के लिए बुलाया जाएगा। उसके बाद फिर दोबारा से शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे कैंडिडेट्स टाइपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको टाइपिंग स्पीड निकालनी है और ज़्यादा से ज़्यादा आपको मार्क्स लेके आने हैं दिल्ली पुलिस HCM के एग्ज़ाम के अंदर, ठीक है। दोस्तों जो आपको टाइम पीरियड दिया जाएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए वो रहेंगे 10 मिनट। वर्ड्स कैसे काउंट होते हैं दिल्ली पुलिस के अंदर, टोटल स्ट्रोक्स अपॉन 5। मान लीजिए आपने 2000 स्ट्रोक्स टाइप किए हैं तो उसको हम 5 से डिवाइड कर देंगे तो आपके ये वर्ड्स निकल कर आ जाएंगे। टेंटेटिव स्पीड कैसे निकलती है, टोटल वर्ड्स अपॉन टाइम ऑफ टेस्ट। मान लो 400 वर्ड्स टाइप किए हैं 10 मिनट के अंदर तो आपकी टेंटेटिव स्पीड जो आएगी वो 40 WPM की आने वाली है। आगे मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू और अच्छे से समझाने वाला हूँ। मिस्टेक्स कैसे काउंट होती हैं, तो एक वर्ड काट लिया जाता है हर एक मिस्टेक्स के साथ। अब बात कर लेते हैं एग्जाम्पल की, इससे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। दोस्तों मान लीजिए आपने 2000 स्ट्रोक्स टाइप किए हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आपके वर्ड्स काउंट किए जाएंगे 2000 अपॉन 5, तो आपने टोटल वर्ड्स यहाँ पर टाइप किए हैं 400 वर्ड। अब आपने दोस्तों नंबर ऑफ मिस्टेक्स कर दी 10, ठीक है, तो आपकी टेंटेटिव स्पीड कितनी आ जाएगी, 400 अपॉन 10, 40 WPM की आपकी टेंटेटिव स्पीड आ जाएगी। अब बात करते हैं जो आपकी एक्चुअल स्पीड है। 40 WPM की आपकी टाइपिंग स्पीड आती है, 10 आपने मिस्टेक कर दी तो आपकी एक्चुअल स्पीड यहाँ पर आएगी 30 WPM की, यानी कि हर एक गलती के साथ 1 WPM आपकी टाइपिंग स्पीड कम हो जाने वाली है। मान लीजिए आपने 440 की स्पीड निकाली है, ठीक है, और आपने गलतियां कर दी 11, तो आपकी जो एक्चुअल स्पीड आएगी वो 29 WPM की यहाँ पर आने वाली है, और 29 WPM इंग्लिश की टाइपिंग के अंदर आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो अपनी टाइपिंग कभी भी करो तो आपको बैक स्पेस निकाल के करनी है, और हर बार हर टेस्ट को अटैम्प्ट करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि मुझे 100% एक्यूरेसी ही उसके अंदर लेकर आनी है। ऐसे दोस्तों आपकी स्पीड भी इंक्रीज होने वाली है और एक्यूरेसी भी इंक्रीज होने वाली है। एक और मेजर पॉइंट है, कांट डिलीट वर्ड आफ्टर प्रेसिंग स्पेस।
जैसे ही आप स्पेस दबा देते हो, जो आपने गलतियां कर रखी है आप उसके अंदर कोई भी डिलीशन नहीं कर सकते हो, कोई भी सुधार नहीं कर सकते हो। स्पेस दबाते ही आप बिल्कुल भी पीछे जो आपने गलतियां की है उनको आप डिलीट नहीं कर सकते हो। अब कुछ बच्चे पूछेंगे कि सर कौन सा फ़ॉन्ट रहेगा आपका हिंदी मीडियम हिंदी टाइपिंग स्पीड के अंदर। तो दोस्तों जो हिंदी की टाइपिंग स्पीड होती है दिल्ली पुलिस की, आपकी कृति देव 010 पर होती है। तो अगर आपने इस फ़ॉन्ट पर अपनी टाइपिंग नहीं सीखी है तो इस पर आपको सीखनी पड़ेगी अगर आपको अब की बार दिल्ली पुलिस एसएससी की टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करना है। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपकी सारी क्वेरी क्लियर हो गई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।